अगर मैं कीबोर्ड्स की बात करूँ तो आपके दिमाग में दो कीबोर्ड आएंगे, पहला गेमिंग कीबोर्ड और एक नॉर्मल कीबोर्ड। अब आप यही सोचते होंगे कि यार जो गेमिंग कीबोर्ड होता है वो नॉर्मल कीबोर्ड से इतना महंगा क्यों होता है। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ डिफरेंस बेसिक कीबोर्ड वर्सेस नॉर्मल कीबोर्ड। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। हेलो गाइस, मेरा नाम है कुबेल टेक्नोलॉजी दुनिया यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आपका गेमिंग में ज़रा सा भी इंटरेस्ट है तो आप अल्ट्रा गेमिंग चैनल को ज़रूर जाके विज़िट करिएगा। वो मेरे फ्रेंड का ही गेमिंग चैनल है। वहाँ पर आपको पबजी रिलेटेड वीडियो देखने को ज़रूर मिल जाएगी, तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ज़रूर जाके विज़िट करिएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ओके, तो जो बेसिक कीबोर्ड्स होते हैं वो बेसिकली मेमोरियन कीबोर्ड्स उनको कहा जाता है। उनका ऑफिशियल नेम मेमोरियन कीबोर्ड होता है। अब ये मेमोरियन कीबोर्ड होते क्या हैं? इसमें होता ये कि जो कीज़ होती है, कीज़ के नीचे हमें एक मेमोरियन शीट देखने को मिलती है जो डायरेक्टली नीचे सेंसर से कनेक्टेड रहती है। जिससे होता है कि हम लोग जो भी बटन प्रेस करते हैं तो वो मेमोरियन शीट से होते हुए जाता है सेंसर तक। कंप्यूटर को इससे ये पता चलता है कि कौन सा बटन प्रेस हुआ है। और कभी कभार क्या होता है, जो फास्ट टाइपर होते हैं वो बटन जब प्रेस करते हैं तो कभी कभार उनको ये डाउट रहता है कि जो हमने बटन प्रेस किया है वो दबा है भी कि नहीं। तो ये कभी कभार उनके लिए दिक्कत की बात होती है, उनको बार बार मॉनिटर स्क्रीन पे देखना पड़ता है। तो उन्हीं के लिए गेमिंग कीबोर्ड्स बने हैं। बेसिकली गेमिंग कीबोर्ड क्या जो होते हैं उनको मैकेनिकल कीबोर्ड कहा जाता है। अब जो मैकेनिकल कीबोर्ड्स होते हैं उनमें होता ये है कि वो पूरा एक मैकेनिकल स्ट्रक्चर उसके अंदर लगाया जाता है, कोई भी हर बटन के नीचे। उसमें होता है कि जो बटन होता है वो एक स्प्रिंग से कनेक्टेड रहता है, और भी उसके अंदर बहुत सारे मैकेनिकल स्क्रूज लगे रहते हैं, जिससे जब भी हम कोई भी बटन प्रेस करते हैं तो वो डायरेक्टली हमें आवाज़ आती है, पता चल जाता है कि बटन प्रेस हुआ है कि नहीं। ये थोड़ा थोड़ा टाइपराइटर की तरह लगता है। इसीलिए अगर आप जब भी कोई भी गेमिंग कीबोर्ड या मैकेनिकल कीबोर्ड बोला जाए, अगर आप उसको देखेंगे तो उसके कीज थोड़े ज़्यादा बड़े बड़े लगते हैं। बस यही दोनों में डिफरेंस है। आई होप आपको ये वीडियो समझ में आई होगी और आपको ये वीडियो पसंद भी आई होगी। अगर आपने अभी तक मुझे सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। और अभी वीडियो ख़त्म होने के बाद आप डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उस पर जाके अल्ट्रा गेमिंग चैनल को ज़रूर विज़िट करिएगा और सब्सक्राइब भी करिएगा। आई होप यू लाइक दिस वीडियो। थैंक्स फॉर वॉचिंग।